विंटर में बेबीज़ के पहले साल में सर्दी ज़ुकाम होना बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है, क्योंकि छोटे बच्चों की इम्यूनिटी बहुत ही ज़्यादा वीक होती है, जिससे वायरस कैच करना बहुत ही ज़्यादा आसान हो जाता है। तो इसके लिए हम सब पेरेंट्स क्या कर सकते हैं कि बच्चे हेल्दी रहें, मस्त रहें और मुस्कुराते रहें। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हम सभी ने अपनी दादी और नानी से सरसों के तेल के औषधीय गुणों के बारे में तो सुना ही होगा, लेकिन कुछ चीज़ें और मिलाकर इस तेल के गुण दुगने हो जाते हैं। अब हमें गरम करनी है एक कढ़ाई और उसमें हमें डालना है 1 कटोरी सरसों का तेल। सरसों के तेल में सेलेनियम और मैग्नीशियम पाया जाता है, जो एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज से फुलफिल होता है। सरसों के तेल को हमें बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना है, बहुत ही हल्का सा गर्म करना है। उसके बाद हमें लेनी है लहसुन की 7 से 8 कलियाँ, जिन्हें मैंने बारीक कट कर लिया है। अब हमें सरसों के तेल में यह लहसुन डाल देना है और हमें फ्लेम बिल्कुल लो रखनी है। अब हमें लहसुन को धीरे धीरे चलाते हुए गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेना है। लहसुन गर्म होता है, ऐसा करने से लहसुन की प्रॉपर्टीज ऑयल में अच्छी तरह से आ जाएंगी। ये रेमेडी बच्चे और बड़े दोनों यूज़ कर सकते हैं। ये ऑयल बनाकर रखा जा सकता है, लेकिन इस बात का ध्यान रहे, इस ऑयल को लगाने के बाद बॉडी को कवर करके रखना है। इसलिए जब बेबी सोने वाला हो तभी ये ऑयल लगाना है। इस ऑयल को लगाने से बच्चों की बॉडी गर्म रहती है और म्यूकस बॉडी से बाहर निकल जाता है और मसल स्ट्रॉन्ग रहती हैं। ये देखिए, लहसुन गोल्डन ब्राउन होना स्टार्ट हो गया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे 1 टेबलस्पून मेथी दाना और हम इसमें ऐड करेंगे 1 टेबलस्पून अजवाइन। अब हम फिर से इसे थोड़ा थोड़ा चलाते रहेंगे। ये देखिए, तेल का कलर डार्क ब्राउन होना स्टार्ट हो गया है। बस हमें इस बात का ध्यान रखना है कि लहसुन जलना नहीं चाहिए, यानी कि ब्लैक नहीं होना चाहिए। इस तेल की मसाज करने से बॉडी की वीकनेस दूर होती है और बॉडी पेन में भी आराम मिलता है। सर्दी, खांसी और जुकाम होने पर इस तेल की चेस्ट पर मसाज करनी चाहिए, जिससे सर्दी, खांसी और जुकाम में बहुत ज़्यादा राहत मिलती है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये ऑयल हमारा रेडी हो चुका है। अब हमें इस तेल को छानना है, लेकिन उससे पहले हमें तेल को ठंडा कर लेना है। इस तेल को अब मैं एक छानी की सहायता से छान लेती हूँ। तो फ्रेंड्स, आप सभी लोग सोच क्या रहे हैं? तो जाइए अपनी किचन में और बनाइए ये मैजिकल ऑयल।